Hello guys, good morning and welcome to my another video guys. And how are you all doing? Do let me know in the comment section, okay? So guys, right now I am all ready to go and take the test drive of the bike, which you guys have already seen in the thumbnail. So my helmet is ready, my action camera is ready after a very long time, and I don't have a mic to record the audio. So उसका भी मैंने एक जुगाड़ निकाला है guys. tada, एयरपॉड्स. तो आप लोग सोच रहे होंगे भी ये माइक का काम कैसे करेगा, वो मैं आपको आगे बताता हूँ. सो लेट्स हेड टू द शोरूम. guys, before heading to the showroom, here will be a poll or here will be a poll. उसमें बता दो vlog in Hindi or vlog in English. And yes, a huge shout out to Ame for letting me know this idea. So I hope now Ame is happy. So yeah guys, अब चलते हैं showroom में. Let's go. So guys, you might be thinking that why I'm heading in a car for the review of a bike. But let me tell you guys, it's very hot in Chandigarh and I cannot afford tanning. इसलिए मैं night job करता हूँ, जिसकी वजह से मेरी काफ़ी बॉडी डिटैन जिसकी वजह से मैं काफ़ी डिटैन हो गया हूँ. सो अभी मैं दोबारा से टैन होना नहीं चाहता. सो नाउ आई एम ड्राइविंग. सो आई होप ड्राइविंग पार्ट से आपको बोर नहीं करूँगा. तो सीधा अब मिलते हैं शोरूम में, जो कि मैं बार बार बोल चुका हूँ. तो अब आपको मैं सीधा उधर ही मिलूँगा. पीस आउट. ओके गाइस, सो नाउ आई विल बी गोइंग ऑन अ टेस्ट ड्राइव फॉर द थंडरबर्ड 350X. सो लेट्स गेट रोलिंग. Okay, I hope the audio is clear and my camera is recording. Let me just have a look. Yeah, it's recording. So I'm hopping on the bike. Okay, so there I go. It feels very much same as the Classics engine, but I'm not used to the Thunderbird, so this is the first time I'm riding the bike. और अभी तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. अब देखते हैं. ओवरऑल बाइक में वाइब्रेशन बहुत कम है और अभी मैं इसको 60 पे चला रहा हूँ नॉर्मल. और बाइक में एक आरपीएम मीटर भी है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है. ब्रेक्स आर वेरी क्रिस्प एंड द बाइक इज स्टिल नाउ हैंडलिंग वेरी गुड. ब्रेक्स दोनों बहुत अच्छी लग रही हैं, बट गियर थोड़े से आगे हैं मेरे लिए, जो कि मेरे क्लासिक में थोड़े से डिफरेंट पोजीशन में है पैरों में. तो अब मैं बाइक को थोड़ा सा रेस्ट करने वाला हूँ. ऑन भी ठीक है. तो अब इस बाइक को देते हैं थोड़े बीन्स. सो अब ये बाइक है फर्स्ट गियर में. सो नाउ आई विल बी टेकिंग इट इन 3, 2, 1, लेट्स गो. Braking definitely has to give thumbs up to Royal Enfield for braking. Brakes a lot. Footpegs में बहुत ही ज़्यादा vibration है when the bike goes to 3000 to 6000 RPM because the engine screams at that time. Exhaust note ठीक है. It's not like the classic. Sitting position भी comfortable है. यार traffic. I hope my camera is recording because
अगर कुछ भी साउंड का इशू हुआ तो then I'll be pissed off. Squid with no helmet. It is different, right? But you know, the bike screams and driving that bike at this speed is not safe, especially in Royal Enfield because it's not meant for high speed cruising. When you drive this bike between 60 to 80 kilometers per hour in the top gear, it feels smooth and nimble. Hey Papa, chalo yaar. That's why I like a bike more than anything. So guys, that was all for the test drive of the bike. I hope अगर मेरी ऑडियो ठीक रही हो तो मैं यही ऑडियो डाल दूंगा, नहीं तो मुझे घर जाके एक वॉइस ओवर देना पड़ेगा, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा लंबा प्रोसेस हो जाएगा. बट स्टिल आई विल मेक श्योर दैट आई गिव यू गाइस अ वॉइस ओवर ताकि आप लोगों को पता लग सके the how was the experience. So guys, now I have finished my editing and एक थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरी थोड़ी सी जो भी ऑडियो क्वालिटी है उसको लेकर थोड़ा सा मेरे साथ बेयर करो. अभी मैंने SD कैम का माइक ऑर्डर किया हुआ है और उसको आने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है बिकॉज़ मेरी कंसाइनमेंट हो गई है लॉस्ट. सो अभी मैं बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम में हूँ ऑडियो क्वालिटी को लेके. बट अभी जो मैंने एक जुगाड़ बिठाया था एयरपॉड के साथ वो भी फ्लॉप हो गया अनफॉर्चुनेटली. बिकॉज़ हुआ क्या था गाइस कि मैंने एयरपॉड लगाया था कान में और जैसे कि एयरपॉड का माइक डाउनवर्ड्स फेस करता है, सो मैंने हेलमेट डाला तो हेलमेट नीचे से एम्प्टी होता है. तो जैसे ही मैंने बाइक को थोड़ी सी स्पीड में चलाया तो जितनी भी विंड ब्लास्ट थी वो नीचे से एंटर कर रही थी हेलमेट के अंदर और सारा एयरपॉड्स के माइक में इफ़ेक्ट कर रही थी वो. सो जितना हो पाया मैंने उतना बेस्ट देने की कोशिश की है ऑडियो क्वालिटी में. जितना मैं फ़िक्स कर सकता था मैंने किया और जिसकी वजह से मुझे आधी वीडियो काटनी पड़ी है. पर्सनली राइट नाउ आई फील बेस्ट ऑफ. बट क्या कर सकते हैं गाइस, अभी इसका एक सल्यूशन है जो कि मेरा माइक आ जाएगा तब वो फिक्स हो जाएगा. एंड या गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा लाइक करना मत भूलना. एंड यस, एक पोल दे चुका हूँ ऑलरेडी वीडियो में, प्लीज़ उसको हिट करना मत भूलना बिकॉज़ अगली वीडियोस में वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, रेदर इट बी हिंदी और इट बी इंग्लिश. सो इट्स ऑल अप टू यू गाइस, जैसा आप बोलोगे वैसा मैं करूँगा. एंड दैट वाज ऑल फॉर द टेस्ट ड्राइव ऑफ द बाइक. एंड यस गाइस, माय हम्बल ओपिनियन इज़ दैट कि अभी थंडरबर्ड X में बहुत सारी इम्प्रूवमेंट्स होनी बाकी हैं. रही बात वाइब्रेशंस की गाइस, वाइब्रेशंस को बहुत ही अच्छे से रॉयल एनफील्ड ने टैकल किया है भी. अब ज़्यादा वाइब्रेशंस आपको हैंडल बार पर नहीं मिलती है बट फुट पेग्स इट्स नॉट अप टू द मार्क. फुट पैक्स में बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन है. वंस यू गो फ्रॉम 3000 to 6000 RPMs योर फीट विल गो क्रेजी. सो ट्रस्ट मी गाइस, अभी इस बाइक में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट्स होने वाली हैं. सो आई वुड नॉट सजेस्ट यू राइट नाउ, बट अभी जो इसके आने वाले इम्प्रूवमेंट एडिशंस होंगे उसमें डेफिनेटली रॉयल एनफील्ड गेम अप करने वाला है. एंड गाइस प्लीज़ गो टू योर नियरेस्ट डीलर्स, टेस्ट ड्राइव लो, बाइक के बारे में फीडबैक दो ताकि हम उसे बेटर करने में हेल्प कर सकें. So guys, that was all for the video. If you guys liked the video, don't forget to give it a thumbs up, click right over here to subscribe and click right over here to watch my last video. Until next time, signing off, see you next Sunday. Peace out.